अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको एक बहुत प्यारी चीज़ दिखाने लगा हूँ। इस वीडियो में आपको पता चलेगा, आप सरप्राइज्ड हो जाएंगे कि मैं आपको क्या दिखाने लगा हूँ। ये देखिएगा, माशाल्लाह बारकल्लाह। ये मैंने कलमी आम की जो गुठलियाँ होती हैं वो लगाई थी, और क्या व्यू है माशाल्लाह। बड़ा ही प्यारा कलर है और बहुत ही प्यारे ये दोनों पौधे मेरे उगा हैं। वो कहते हैं कि मेहनत का फल अल्लाह ज़रूर देता है। ये मेरी मेहनत है, मैंने बहुत इनके वो किया है, ख्याल रखा है, और माशाल्लाह आज आप देखें कि मेरी मेहनत का फल जो है वो मुझे अल्लाह पाक ने दे दिया है। तो जितने मेरे दोस्त देखने वाले हैं, किसी को पसंद है तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।